अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, ये वीडियो है फौजी गोट फार्म से, जो झुंझुन करके या झुंझुना करके ऐसा कोई एरिया है राजस्थान में, वहाँ से है। और दोस्तों, ये 60 केजी का एवरेज है। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी के जानवर है। अगर कोई इंटरेस्टेड है तो आप लोग आपके हिसाब से प्रॉपर वेरिफिकेशन वगैरह करके हर चीज़ देख के बात कीजिए, क्योंकि हमारा काम है सिर्फ प्रमोशंस करना दोस्तों। बाकी सारी जिम्मेदारी आप लोगों की होती है। कुर्बानी के लिए बहुत ही अच्छे जानवर है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं सारे फिट एंड फाइन है, 2 दांत 4 दांत के जानवर है। और फौजी गोट फार्म का ये नंबर व्हाट्सअप पे भी अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और अगर किसी को वीडियो अपलोड करवानी है तो वो अपना व्हाट्सअप नंबर हमें कमेंट में दीजिए, और वहाँ पे मेंशन करना दोस्तों कि आपको वीडियो अपलोड करवानी है। तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कांटेक्ट करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइस, एंड अगेन डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।